हेलो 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 व्हाट्सएप पीपल, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अर्पित त्रिपाठी और मैं आप लोगों के लिए लेके पेश हूं CMSL SLCM का न्यू वीडियो। हेलो हेलो एवरीवन, अर्पित त्रिपाठी हियर पोस्ट रिप्रेजेंटिंग CMSL एंड SLCM इन फ्रंट ऑफ यू। ओके गाइस, सो लास्टली वी वर स्टडिंग अबाउट द SEBI ACT व्हिच वाज इनएक्टेड बाय द पार्लियामेंट एंड पास्ड in the year 1992. Through this act, the regulatory body, a body corporate, comes into existence, that is our SEBI, the Securities and Exchange Board of India. So we're gonna study about the lecture number two of CMSL. Okay, what we will study in this video, what we will study in this lecture, the functions of SEBI, what are the functions that are regulating and taking place by SEBI. After functions, we are going to study about the penalties, what are the penalties which SEBI is imposing, right? And after penalties, we are going to study about penalties for failures or penalties for deposit, and after that we are having penalties for stock brokers and like that. For stock brokers we will be considering the next video. So today we will start with functions of SEBI. You might be having the view in the mind that what are the functions of SEBI, SEBI ke functions kya kya hain, ye aapke mind mein aata hoga. To chaliye is bare mein dekhte hain. There are three functions of SEBI. Maine aapko last video mein teen functions bataye the. Investor protection ke liye, right? Investor protection ke liye. Uske baad mein aapka promoting development of securities market. सिक्योरिटीज मार्केट का डेवलपमेंट को करना और उसके बाद में रेगुलेटिंग द सिक्योरिटीज, ये तीन फंक्शंस मैंने आपको बताए थे रेगुलेटिंग द सिक्योरिटीज। अब आपके सामने उन तीन फंक्शंस के सब फंक्शंस मैंने आपको बताया था, सब फंक्शंस, सब फंक्शंस उन तीनों के क्या है मैंने आपको ये बताए थे। तो चलिए आज हम उन्हीं के बारे में जानेंगे। तो दोज three functions will include the following, ye teen cheeze un functions mein include hongi. What are the three things that will be included, like promoting investors education, it is the primary function of SEBI. ये SEBI का primary function है कि investor education को promote करना, promoting the investor education such that the investor could invest in various securities that are existing in the market, like not only in the shares and debentures, investor can invest in mutual funds, hedge funds, carrot bonds, stick bonds and many other securities which are issued by the companies in the stock market. Okay, then prohibiting insider trading in securities. A concept is called insider trading. We will study that concept in depth in the coming market, in the coming video, right? In the coming video. So we're going to study there. The third function and the main function is prohibiting, means restricting. Rokna, isko stop karna, kis cheez ko? Prohibiting fraudulent practices and unfair trading practices. Fraudulent practices jo hain, फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस जो है उनको रोकना और अनफेयर ट्रेडिंग प्रैक्टिसेस को भी रोकना, मींस प्रोहिबिटिंग और स्टॉपिंग फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस एंड अनफेयर ट्रेडिंग प्रैक्टिसेस, राइट? व्हाट आर द फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस दैट आर टेकिंग प्लेस इन द स्टॉक मार्केट, टू स्टॉपिंग इन्वेस्टर्स फॉर इन्वेस्टिंग देयर ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी इन फ्रॉडुलेंट और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस दैट कुड एक्सप्लॉइट देम। मतलब जो भी अनफेयर प्रैक्टिसेस हैं जिससे इन्वेस्टर का पैसा डूब सकता है और जो कि गलत है उनको रोकता है, कौन रोकता है? सेबी। सेबी के पास वो अथॉरिटी है, वो डिग्निटी है उनको रोकने की। देन रजिस्ट्रेशन एंड रेगुलेटिंग द वर्क ऑफ डिपॉजिटरीज, जो भी डिपॉजिटरीज हैं स्टॉक मार्केट में, जो भी डिपॉजिटरीज हैं उनके वर्क को रजिस्टर करना, रेगुलेट करना, ये किसका काम होता है? सेबी का। लाइक कंपनीज को सेबी एक्ट में रजिस्ट्रेशन लेना है या रजिस्ट्रेशन करवाना है स्टॉक मार्केट में, तो किसकी हेल्प लेंगे? सेबी की। रेगुलेट करना, फंक्शनाइज करना,
ठीक है, उसको हार्मोनाइज करना किसका काम है, सेबी का. देन रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन एंड रेगुलेटिंग वर्क ऑफ वेरियस इंटरमीडियरीज सच एज ब्रोकर्स सब ब्रोकर्स. फॉर रजिस्ट्रिंग एंड रेगुलेटिंग द वर्क ऑफ वेरियस इंटरमीडियरीज लाइक आई कैन से दिस इज अ स्टॉक मार्केट, ठीक है, दिस इज अ स्टॉक मार्केट, दिस इज इंटरमीडियरी एंड दिस इज इन्वेस्टर एंड दिस इज सेबी. तो वॉट सेबी डू, इट एक्ट एज अ इंटरमीडियरी, इट एक्ट एज अ इंटरमीडियरी बिटवीन इन्वेस्टर एंड द कंपनी विच इज इशूइंग सिक्योरिटी. ये एज अ एजेंट आप कह सकते हैं, ये एजेंट या इंटरमीडियरी है बीच में इन्वेस्टर और कंपनी के लिए. कौन है, सेबी. और उनके इंटरमीडियरीज में कौन कौन आते हैं, ब्रोकर्स विच डिसाइड द प्राइस एंड द फ्लक्चुएशन विच आर टेकिंग प्लेस इन द रेगुलर इंटरवल्स एट द स्टॉक मार्केट. देन सब ब्रोकर्स, ब्रोकर्स आर देयर बिहाइंड देम और अंडर देम देयर आर सब ब्रोकर्स. देन रजिस्ट्रार, देयर आर रजिस्ट्रार हु रजिस्टर द कंपनीज द आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफर सेकेंडरी ऑफर एंड सम लाइक दैट. एंड शेयर ट्रांसफर एजेंट, there are agents in the stock market which are called share transfer agents. Then merchant bankers, merchant bankers is also a very good career option which has a which possess a very good market knowledge and stock market recapitalization, can become merchant banker and can have a dynamic career in the coming future. Then underwriter, what do you mean by underwriter, you know? Let me explain you what are underwriters or who are underwriters. Like if a company had issued, if a company has issued 10,000 shares with a condition that in case any of the shares, or it has underwritten 2,000 shares, okay, or it has written full underwritten full shares, so what underwriters do, they purchase that particular shares which are not subscribed by the public. Okay, underwriters kaun hote hain, jo shares ko company ne issue kiya aur underwrite kara liya, कि अगर इन केस में इनका सब्सक्रिप्शन नहीं करती है पब्लिक, तो वो शेयर्स क्या करेंगे, अंडररिटर खुद परचेस कर लेंगे, ठीक है ना. जिन शेयर्स पे अंडररिटन हुआ है, जो अंडररिट हुए हैं, वो शेयर्स अंडररिटर्स परचेस कर लेते हैं इन केस इन्वेस्टर उनको परचेस अगर नहीं करता है तो, ठीक है. तो ये फंक्शंस होते हैं सेबी के, मेन फंक्शंस हैं. क्या-क्या फंक्शंस हैं, वी गोना सी इट अगेन. प्रमोटिंग इन्वेस्टर्स एजुकेशन, prohibiting insider trading in the market, then prohibiting fraudulent practices and unfair trading practices, and registration and regulating capital market and work of depositories. Okay, then registration and regulating the work of various intermediaries like brokers, sub brokers, share transfer agents, depositories, bankers, merchant bankers, underwriters and registrar. So these are the functions of SEBI. I mean, it act as a base or it act as a monitoring for the investors. Okay. Now there are some penalties which has been prescribed in the SEBI Act. Okay. There are some penalties which has been prescribed in the SEBI Act. Those penalties are imposed when some kind of fraudulent activity or unfair trade practices take place, which has been defined. जो कि दे रखी है chapter number 6A में. चैप्टर नंबर 6 से मैं उन एक्टिविटीज के बारे में बोला है विच कंटेन्स सेक्शन 15A टू 15JA. कौन से सेक्शंस, 15 टू 15JA. सेक्शन नंबर 15 से लेके 15JA तक पेनल्टीज को डिस्क्राइब कर रखा है विच डील्स विद द पेनल्टीज. So chapter 6A deals with the penalties from section 15A to 15JA. Now we can see that penalties has been described in two parts, penalties for failures and penalty for defaults or penalty for share transfer agent. We will see it in the coming video, penalties for stock brokers and we're gonna see it there. Now what are the penalties for failures, we're gonna first see. As per section 15A, that a person is liable to a penalty which shall not be less than 1 lakh rupees, ठीक है, which may extend to rupees 1 lakh,
एंड जस्ट रिमेम्बर, आप लोग याद रखिएगा जो ये पेनल्टी फेलियर में दे रखी है वही वही पेनल्टी डिफॉल्ट में भी दे रखी है, बट उनकी जो कंडीशंस हैं जिन केस पे पेनल्टी लगती है वो कंडीशंस अलग हैं। लाइक एज पर सेक्शन 15A अ पर्सन इज लायबल टू पे अ पेनल्टी विच में बी 1 लाख रुपीज, नॉट लेस देन 1 लाख रुपीज, एंड विच में एक्सटेंड टू 1 लाख रुपीज फॉर ईच डे, जो की एक्सटेंड होगी 1 लाख रुपीज फॉर ईच डे और मोर ड्यूरिंग सच फेलियर मैक्सिमम अप टू 1 करोड़ रुपीज, और मैक्सिमम कितनी हो सकती है 1 करोड़ रुपीज इफ ही फेल्स, अगर वो फेल्स करता है किस चीज में, इफ ही फेल्स, ओके इफ ही फेल्स टू, अब देखिएगा व्हाट इज अमाउंट द पेनल्टी, पेनल्टी क्या लगेगी, किस तरह से लगेगी। तो पेनल्टी में एक्सटेंड मिनिमम रुपीज 1 लाख, राइट, मतलब मिनिमम 1 लाख रुपए की पेनल्टी तो लगेगी लगेगी, और जो कि एक्सटेंड होते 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 डेली 1 लाख रुपए लग जाएंगे, डेली के 1 लाख रुपए जब तक पेनल्टी एक्सटेंड हो रही है, और मैक्सिमम अप टू 1 करोड़। ओके, पेनल्टी विल बी रुपीज 1 लाख मिनिमम एंड विच में एक्सटेंड टू 1 लाख रुपीज पर डे, 1 लाख रुपीज पर डे विद अ मैक्सिमम लिमिट ऑफ रुपीज 1 करोड़, विद अ मैक्सिमम लिमिट ऑफ रुपीज 1 करोड़। ओके, in case if an investor fails to comply with these of the conditions, what are the conditions, to furnish any documents, returns or report to SEBI. If the investor fails to furnish any documents, if the investor fails to furnish any document, returns or report to the SEBI, if he fails to furnish any returns, report, theek hai, to the SEBI, then he may be penalized, then he may fails to file any return or furnish any information, books or another documents within a time specified. If a investor fails to file any return or submit any report within a time specified, matlab agar koi bhi investor ne agar kisi bhi particular time, jaise time limit prescribed hai 2 months, उस 2 मंथ के अंदर अंदर अगर उस इन्वेस्टर ने पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स और फाइल्स अगर सेबी को या किसी भी रिप्रेजेंटेटिव को सबमिट नहीं किए तो वो पेनलाइज्ड होगा, ठीक है, विद इन अ टाइम स्पेसिफाइड, एंड ही हैव टू डू इट विद इन अ टाइम स्पेसिफाइड। ओके, देन टू मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट्स और रिकॉर्ड्स, उसके बाद में क्या होता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स और रिकॉर्ड्स मेंटेन करना जरूरी है। पेनल्टी कब लगेगी, तो हमें ध्यान रखना है कि पेनल्टी फॉर फेलियर्स, ओके, इन पेनल्टी फॉर फेलियर्स अकॉर्डिंग टू सेक्शन 15A, अकॉर्डिंग टू सेक्शन 15A, एब्सोल्युटली राइट, अ पर्सन इज लायबल फॉर अ मिनिमम पेनल्टी ऑफ रुपीज 1 लाख एंड विच में एक्सटेंड टू 1 लाख ऑफ पेनल्टी पर डे, मैक्सिमम अप टू 1 करोड़ रुपीज, मैक्सिमम अप टू 1 करोड़ रुपीज ऑन, इफ ही फेल्स टू कंप्लाई एनी ऑफ द 3 कंडीशन, व्हाट आर दीज 3 कंडीशंस, फर्स्ट to furnish any document or report furnished by SEBI to the SEBI. Second, if he fails to return any or file any document, books or information within the time specified by SEBI. And third, to maintain any books of accounts or records, if he fails to comply, agar wo aisa nahi kar pata hai, to us pe penalty lagegi. These are the penalty for failures. Then we have penalty for default. What are the penalty for default? So, it is the same penalty as above. Penalty for default, it is the same. I mean, just look here. Same penalty as above. Same penalty. 1 lakh rupees per day, which may extend to 1 crore. ठीक है? But conditions are different. Failures के केस में, पेनल्टीज ऑफ फेलियर्स केस में ये कंडीशन है, बट पेनल्टी फॉर डिफॉल्ट केस में ये कंडीशन है। क्या है वो कंडीशन? इफ ही फेल्स टू कंप्लाई विद द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, वो ये फेल करता है कि कंप्लाई करने में, इफ ही फेल्स टू कंप्लाई विद द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, मतलब जो भी इन्वेस्टर है उसमें सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन में, जो भी इन्वेस्टर है उसने सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन में कोई भी कंडीशन स्पेसिफाइड है, अगर उसको वो फेल कर जाता है कंप्लाई करने में, मतलब वो उसके अकॉर्डिंग नहीं बनाता है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह, तो उसमें पेनल्टी लग सकती है ये वाली। और
if he fails to invest money collected by such collective investment schemes. इतनी सारी कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम्स होती हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स, हेज फंड्स, कैरेट बॉन्ड्स, स्टिक बॉन्ड्स, डीप डिस्काउंट बॉन्ड्स, ओके, क्रेडिट रिस्क रेशियोज एंड ऑल. उन सब से जितना भी पैसा कलेक्ट हुआ, शेयर्स, डिबेंचर्स, ठीक है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी के बॉन्ड्स अगर इश्यू कर रखे हैं, तो अगर उनसे पैसा कलेक्ट हुआ और उस पैसे को कलेक्ट करके अगर उसने सही जगह पे इन्वेस्ट नहीं किया, डिफॉल्ट कर दिया, गलती कर दी, रेस्ट्रिक्शन मतलब जानबूझ के इंटेंशनली गलती कर दिया, फ्रॉड कर दिया, कुछ भी चीज है, तो उस पर यह पेनल्टी लगेगी लगेगी. ठीक है, बिकॉज टू फेल्स टू इन्वेस्ट मनी कलेक्टेड बाय सच कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम, इफ ही फेल्स टू कंप्लाई दोज इन्वेस्टमेंट्स और दोज इन्वेस्ट, इफ ही डजंट इन्वेस्ट द मनी कलेक्टेड फ्रॉम दोज इन्वेस्टमेंट स्कीम्स, इफ ही फेल्स टू कंप्लाई, देन ही मे बी पेनलाइज्ड विद दिस अमाउंट. देन लास्टली, इफ ही फेल्स टू डिस्पैच एनी यूनिट सर्टिफिकेट एंड फेल्स to refund applications or money paid by investors. What he is doing? Fails to dispatch unit certificates. Whatever the unit certificates are there, if he fails to dispatch them, okay? If he fails to dispatch all unit certificates and fails to refund application money paid by investors, okay? If he fails to dispatch the unit certificate and if he fails to refund the money, अगर उसने को एप्लीकेशन मनी पे ज्यादा मनी रिसीव हो रहा है और अगर उसको रिफंड नहीं कर पा रहा है, तो उस पर ये पेनल्टी लगेगी. और अगर उसको यूनिट सर्टिफिकेट अगर उसके पास में है और वो यूनिट सर्टिफिकेट अगर डिस्पैच नहीं कर पा रहा है टाइम पे, तो उस पर ये पेनल्टी लग सकती है. तो हमने ये दो पेनल्टीज पढ़ी. अब पेनल्टीज फॉर स्टॉक ट्रांसफर है एक, और उसके बाद में नेक्स्ट जो भी होगा हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे. तो आज का ये वीडियो हम इधर स्टॉप करते हैं. आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट आता है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं. +8003777876 पे मैं आपको इसका रिस्पांस दूंगा. चलिए जी, तो आज का वीडियो में इतना ओवर करते हैं. कोई भी आपको डाउट है, आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं. आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में. ठीक है, उसके बाद में आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मैं आपका सॉल्व कर दूंगा डाउट, कोई इश्यू नहीं है. एंड प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा. और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आ सके. थैंक यू. और अगर आपने इसको नहीं लिखा है तो लिख लीजिए. इफ यू हैव नॉट रिटन इट, सो काइंडली प्लीज राइट डाउन. थैंक यू.